अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्लॉग। आज जो ब्लॉग है 120 मॉडल के बारे में है। हायर का गियरबॉक्स कैसे चेंज होता है, इसका पल्सेटर का नट खुलता है। अच्छा, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी बनी। तो ये पल्सेटर का इसका स्क्रू खोलेंगे। पल्सेटर इसका बाहर आ चुका है। तो ये इसके ड्रम के 4 नट हैं। ये 10 की टामी से नट खोलेंगे तो इसका गियरबॉक्स रिलीज हो जाएगा नीचे से। ताकि गियरबॉक्स को ये छोड़ दे अपनी जगह पे। जहाँ मुतालिका मुल्का इसने छोड़ दिया ड्रम नंबर, इसके स्पिनर को कहते हैं। इसका बैक कवर खोलते हैं। ये बैक कवर में 6 स्क्रू होते हैं, जल्दी से खोल लेते हैं। ये इसका गियरबॉक्स हो गया हाफ प्लेट वाला 120 मॉडल का। सब हमारे पुराने नए मॉडल है ना, तो उनका गियरबॉक्स इस तरीके का है। कुछ हाफ प्लेट का तो आसानी से चेंज हो जाता है मशीन को लिटा के, लेकिन काफ़ी हद तक चीज़ें नहीं करना पड़ती हैं। ड्रेन मोटर्स, ड्रेन असेंबली वगैरह आसानी से हम इसको लिटा के चेंज कर लेते हैं। ना इसकी वायरिंग खोलते ना इसका टप वाले करते हैं। जब फुल प्लेट वाला जो गियरबॉक्स होता है उसमें पूरा टप वगैरह उसका भी चेंज हो जाता है, लेकिन उसमें मसला बहुत होता है, सब जो है टूटना जाए तो ये इसमें आसानी से चेंज हो जाएगा सारी चीज़ें। तो पहले इसकी 10 की नामी से सारे नट खोलेंगे। बाहर आ चुका है। उसके हाफ प्लेट की जितनी भी बोर्ड लगी हुई 10 के, ये खोल के रिलीज करेंगे। उसके बाद मोटर खोलते हैं इसकी। लेकिन इसकी ड्रेन मोटर भी टप पे लगी हुई, ड्रेन असेंबली भी, तो काफ़ी चीज़ें इसकी हमें आसानी से हो जाता है। तो इसलिए हम इसको लिटा के पूरा नीचे से वर्क कर लेते हैं। आराम से बिल्कुल प्रोसेस हो जाता है इसका। कोई इतना हार्ड नहीं है गियरबॉक्स चेंज करना। हाफ प्लेट का 120 मॉडल का जितने भी हाफ प्लेट के हमारे आए थे गियरबॉक्स आए नए मॉडल के, वो काफ़ी आसान है। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में गियरबॉक्स चेंज करना।
चेंज करा, इसमें जहाज़ की तरह आवाज़ आ रही थी, इसकी बेरिंग्स को वगैरह ख़राब हो गए थे पानी जा जाके, जो बहुत शोर कर रहे थे, तो इसलिए नया गियर बॉक्स लगाया। ये ब्रांड न्यू गियर बॉक्स है, ज़रा कॉस्टली होता है, ज़रा महंगा होता है, लेकिन ये एक ही बार लग के मशीन दोबारा से नहीं हुई थी, क्योंकि मशीन को चला ही यही रहा है, बाकी तो प्लास्टिक का है में, लेकिन मेन इसका यही है फाउंडेशन वगैरह इसका जो ये करना है।